अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका होस्ट तैमूर बलोच और आप देख रहे हैं तैमूर बलोच चैनल। तो आज इस चैनल में मैं आपको बताऊंगा कि आपने कैसे जो है अपने बाइक की जो टाइमिंग चेन की जो आपकी आवाज़ आती है उसको आपने कैसे रिमूव करना है। तो चले मैं सबसे पहले आपको बाइक स्टार्ट करके मैं आपको साउंड जो है वो सुना देता हूँ, टाइमिंग चेन की साउंड कैसी होती है, और उसके बाद मैं आपको इसको रिमूव करने का तरीका बताऊँगा। तो फ्रेंड्स, ये हमारा बाइक स्टार्ट हो चुका है। अभी मैं आपको इस जगह से रेस अब दूँगा और आपने इस जगह से आवाज़ सुननी है। जो आपको सिर की आवाज़ आएगी वो टाइमिंग चेन की आवाज़ है। तो मैं अभी इसको रेस अप करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। जैसे ही मैं रेस दूँगा आवाज़ बढ़ेगी। चलिए रुके, मैं स्टार्ट करता हूँ। तो फ्रेंड्स, अभी इसमें आपको शोर की आवाज़ आ रही होगी, यकीनन सिर की आवाज़ आ रही होगी आपको। ये जो साउंड आ रही है यहाँ पर, ये जो साउंड है ये बेसिकली टाइमिंग चेन की साउंड है। अब फ्रेंड्स, आपने करना ये है कि आपने सबसे पहले जो है यहाँ पर अभी आपने इसको टाइमिंग चेन को निकालने के लिए आपको जो है हेड जो है वो खोलना पड़ेगा। और अगर आप हेड नहीं खोलना चाहते तो उस तरीके से भी आप डाल सकते हैं, लेकिन उस तरीके से आपके लिए जो है वो थोड़ा मुश्किल होगा। तो सबसे पहले आपने क्या काम करना है कि आपने टिक्की जो है इसको रिमूव करना है, और इस साइड से जो है आपका मैग्नेट कवर है इसको आपने रिमूव करना है। ये फुटरेस्ट है, आपकी गियर लीवर है, इसको आपने रिमूव करना है। तो इनके जो है आपको पता ही होगा, ये एक नट यहाँ पर है और एक इस जगह पर होता है और एक इस जगह पर नीचे होता है। तो आपने बेसिकली इन जो नट हैं जितने भी आपके, इन सबको आपने रिमूव करना है। और इसी तरीके से आपने ये जहाँ पर आप देख सकते हैं ये नट है, इस साइड पे आपको नट होगा तो आपने इसको भी खोलना है। और जैसे कि आपको ये नज़र आ रहा होगा, ये आपका नट है इस मैग्नेट कवर का, आपने इसको खोलना है। तो चलिए अब मैं स्टार्ट करता हूँ और ये जो नट हैं ये सबको खोलता हूँ, मैग्नेट कवर को ओपन करता हूँ और उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि आपने नेक्स्ट प्रोसेस क्या करना है। तो फ्रेंड, जैसे कि अब आपको नज़र आ रहा होगा कि ये अंदर इसका मैग्नेट है, आपने मैग्नेट का ये जो नट है इसको खोलना है। और इसी तरीके से आपने जो है साथ में ये चीज़ें इसको यूज़ करना है। इसका यूज़ करते हुए आपने इस तरीके से आपने इसको इस जगह पर फंसाना है। ये अभी इसको आपने फंसाने के बाद जो है इस एंड से पकड़ना है और 14 के जो है नट पाने से इसको आपने खोलना है। अब आपने इस नट को खोलना है। ये नट खुल चुका है। अभी इसके अंदर जो है एक वाशल भी होगी, आपने उस वाशल को पेचकश की मदद से निकालना है। अब मैग्नेट को खोलने के लिए आपने जो है ये जो पुलर है इसका यूज़ करना है। इसको आपने सिंपली इस जगह पर रखना है। इसको रखने के बाद आपने जो है यूँ चूड़ी चढ़ानी है और उसके बाद आपने इसको खोलना है। यह आपने इस तरीके से इस मैग्नेट को जो है निकाल लेना है। ये आपका मैग्नेट आ चुका है, इसको आपने साइड पर रख देना है। इसके बाद जो आपने नेक्स्ट काम करना है वो ये है कि आपने यहाँ पर आपको जैसे नज़र आ रहा होगा ये नट है, इसको खोलना है। और इसी तरीके से ये नट है, इसको खोलना है। और खोलते वक्त आपने एहतियात करना है कि ऑयल वगैरह जो है वो ना निकले। अब फ्रेंड्स, आपने जो है ये आपका जो मैग्नेट है इसको आपने निकालना है, इसको आपने दोनों साइड से मूव करना है। ये आप देख सकते हैं जैसे कि मैंने निकाला है। अब आपने इस तरीके से इसको खोल लेने के बाद आपने अभी इस साइड से इसको खोलना है। इस नट को खोलने के लिए फ्रेंड्स आपने जो है सिंपली ये प्लग को निकालना है और ये जो आपका नट है इस नट को आपने खोलना है। तो चलिए मैं इसे खोलता हूँ। अब फ्रेंड्स, जैसे कि आपको नज़र आ रहे होंगे अंदर वाली साइड पे 1, 2 और 3 नट हैं, तो आपने तीनों नटों को खोलना है। तो चलिए मैंने खोलता हूँ। इस तरीके से आपने ये जो आपके तीनों नट हैं इन तीनों नटों को आपने जो है वो खोल लेना है। जैसे कि ये नंबर 1 नट मेरे पास आ चुका है, ये देखें ये नट खुल चुका है। इस तरीके से आपने ये नट खोल लेने हैं। अब फ्रेंड्स, आपने इसको जो गिरारी है इसको आपने ऐसे निकालना है ताकि ये गिरारी जो है वापस ना जाए। तो आपने इसको वन साइडेड से यूँ पुश करना है, जैसे कि गिरारी बाहर आ चुकी है। ऊपर से आपने ये जो चैन है इसको आपने उतारना है। चलो मैं इस चैन को उतारता हूँ ऊपर से, और आपने इस तरीके से गिरारी को बाहर निकालना है। ये देखें ये गिरारी जो है आपकी बाहर आ चुकी है, तो इसको आपने साइड पर रख देना है। उसके बाद आपका ये जो चैन है इसको खोलने के लिए आपको जो सेकंड स्टेप है वो ये करना पड़ेगा कि आपने ये यहाँ पर आपको अगर देखें तो ये नट है, इस नट को आपने खोलना है। तो ये नट जो है आपने इस तरीके से खोल लेना है। ये आप टाइमिंग चेन
हेड खोल कर भी बिठा सकते हैं, लेकिन ये मैं आपको जो है वो शॉर्ट में बताऊंगा कि जिस तरीके से आपने जो है टाइमिंग चेन डालनी है। तो अब आपने क्या काम करना है, अगर आप इस साइड पर आ जाएं तो इस साइड पर आपने ये जो चैन है यहाँ से, इस चैन को यहाँ से आपने आज़ाद कर देना है। ये देखें, ये आपने इस तरीके से इसको छोड़ देना है ताकि ये वापस चला जाए। और आपने यहाँ से ये जो चैन है इसको निकालना है वापस, ये देखें। और इसी तरीके से ये ऊपर गोट है, आपने पहले इस गोट को निकाल लेना है। ये देखें, ये गोट आ चुकी है, इस गोट को निकाल के साइड पर रख दें। उसके बाद आपका ये जो चैन है इसको आपने वापस निकालना है। अब जो है यहाँ पर ये आपके पास ये जो गोट है, ये जहाँ से जो आपने नट खोला है ये गोट वापस आ रही है, तो इस गोट को आपने जो है निकाल लेना है। तो इस गोट को निकालने के लिए आप जो है वो पेचकस यूज़ कर सकते हैं। जैसे ये देखें कितने आराम से जो है ये गोट बाहर आ जाएगी। ये भी तो इस तरीके से ये देखें आपकी ये जो गोट है ये बाहर आ चुकी है। तो इस तरीके से आपने गोट को इसको निकाल देना है। उसके बाद आपने ये जो चैन है, इस चैन को, ये देखें ये चैन आ चुका है, इस चैन को आपने बाहर निकाल देना है। चलिए अब मैं जो है इसमें न्यू चैन वगैरह डालता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि आपने कैसे एडजस्ट करना है। ये फ्रेंड्स जो है मेरे पास टाइमिंग चैन गोट है जो मैंने डालनी है इसमें। तो ये मेरी जो बेसिकली जो है ये 2 टाइमिंग चैन है, ये टाइमिंग चैन है ये, और इसके साथ जो है ये टाइमिंग चैन की जो है वो गोटे हैं। तो चलें अभी हम खोलते हैं। तो चलें अभी मैं इनको खोलता हूँ। ये टाइमिंग चैन है, ये आपने इस तरीके से इसकी पैकिंग होगी उसको आपने इस तरीके से खोल लेना है। इसी तरीके से आपने इनको खोलना है। चलें मैंने खोलता हूँ फिर दिखाता हूँ आपको। तो फ्रेंड्स अब जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये आपने कोई भी स्टील वायर ले लेनी है, तो उसको यहाँ से क्रॉस करवाना है। क्रॉस कराने के बाद आपने ये जो है इस तार को वापस ले आना है। इसको वापस लाने के बाद ये जो आपका चैन है, न्यू चैन है, इसको आपने इसके साथ जो है यहाँ पर बांधना है, नॉट लगानी है। चले मैं इसको नॉट लगाता हूँ अभी। ये देखें जैसे कि मैंने इसको नॉट लगा दिया। नॉट लगाने के बाद आपने सिंपली जो है जो आपकी दूसरी साइड है, इस साइड से आपने जो है इसको खींचना है। तो इस तरीके से ये जो आपका चैन है ये आगे तक चला जाएगा। ये देखें जैसे कि ये मेरा चैन जो है जा रहा है। ये देखें ये चैन आ चुका है बाहर। तो इस तरीके से आपने चैन को बाहर निकालना है और चैन को पकड़ना है। पीछे से आपने जो है इसको गिरारी के ऊपर चढ़ाना है चैन को। यहाँ से अगर मैं आपको दिखा सकूँ, साथ आपने इसको गिरारी के ऊपर चढ़ा लेना है ताकि आपको जो है बाद में ये तंग ना करे। तो ये मेरा फिट हो चुका है गिरारी के ऊपर। अभी इस वो फिट करने के बाद जो है आपने यहाँ से इसको खोल लेना है। तो ये खुल चुका है। तो इसको खोलने के बाद आपने जो गिरारी है सिंपली इसको जो है इसकी जो है ऊपर यूँ लगा देना है ताकि ये नीचे वापस ना अपनी जगह पे जाए। अब आपने क्या काम करना है, जैसे कि आपके पास जो है ये गोट है, इस गोट को आपने जैसे कि यहाँ से निकाला था इसी तरीके से आपने चैन को ऊपर करके इस गोट को अंदर डालना है। तो चलिए मैं डालता हूँ अभी। ये फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इस तरीके से आपने चैन को जो है ऊपर करना है। ऊपर करके आपने यहाँ से इसको थोड़ा ज़ोर लगाना है क्योंकि चैन नीचे वाली साइड से इसको प्रेस करेगा। तो एक दफ़ा आपने यहाँ से निकाल ली तो उसके बाद आगे जो है आपके लिए सारा सिस्टम ईजी हो जाएगा। तो चलें थोड़ा सा मैं अब ज़ोर लगा के इसको करता हूँ। तो ये फ्रेंड्स मेरी जो गोट है वो आ चुकी है। अभी आपने जो है दोनों साइडों से जो है यूँ हाथ डालने हैं और गोट को जो है इसके जो है इक्वल लाना है ताकि आप जो है वो एडजस्ट कर सकें। अगर आप उस तरीके से नहीं करना चाहते तो आप ये जो चैन है इसकी मदद से आप जो है इसको पकड़ के एडजस्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपने चैन को पकड़ना है और ये जो आपका दूसरा फिंगर है इससे आपने जो है एडजस्ट करना है जगह पर। आप देखते रहें साथ साथ, जब यहाँ पर आ जाए तो आपने यहाँ पर नट लगाना है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने भी इसको एडजस्ट कर दिया है। तो अब मैं इसके साथ जो है नट लगाऊंगा। नट लगाकर आपने जो है 10 की चाबी में से इसको टाइट करना है। तो आपने इस तरीके से, जैसे कि मैं अभी टाइट कर रहा हूँ नट को, आपने इस तरीके से टाइट करना है इस नट को। आप देख सकते हैं इस तरीके से आपने जो है इस नट को टाइट करना है। ये नट आपने फुल टाइट कर लेना है। इसको फुल टाइट करने के बाद आपने ये जो आपको ये जो छोटी गोट है जैसे कि ये आपको नज़र आ रही है, इस गोट को जो है आपने इस जगह पर डालना है। तो इस जगह पर थोड़ा सा इसको आप ऊपर की तरफ प्रेस करेंगे और ये देख सकते हैं आप कैसे जो है मेरी गोट जो है वो फिट हो चुकी है। तो इस तरीके से आपने जो है इसके ऊपर फिट कर लेना है और चैन को भी अच्छे से इस गिरारी के ऊपर बिठा लेना है। तो चलें अब क्या काम करना है, अब आपने सिंपली जो है ये अगर आप कड़े वगैरह चेंज करना चाहते हैं इसके तो कड़े चेंज करने हैं, नहीं तो आप जो है क्यूरल लगाकर इसको आप वापस लगा सकते हैं। तो चलें मैं अभी जो है इसको क्यूरल लगाता हूँ और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि आपने कैसे वापस इसको बैक ज्वाइन करना है। तो फ्रेंड जैसे कि आपको नज़र आ रहा होगा कि मैंने जो है इसके ऊपर जो है ये लगा दी है मैजिक। तो अब जो है इसको मैं वापस जो है थोड़ी देर इसको सुखाने के बाद जो है अब मैं इसको वापस जो है अपनी पोजीशन पर लेके जाऊंगा। तो आपने सिंपली जो है इस तरीके से इसको अपनी जगह पर वापस लेके जाना है
और इस तरीके से थोड़ा सा इसको फुल प्रेस नहीं करना, क्योंकि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि जो आपके नट होते हैं वो आपके जो है लेवल में नहीं आते, तो इसलिए आपने पहले जो है नट लगाने हैं, हल्की की चूड़ी जो है नट्स की लगानी है दोनों की। इस तरीके से अभी अब मैं जो है नीचे नट लगाऊंगा और टाइट करूंगा। तो फ्रेंड्स, जैसे कि अभी आपको नज़र आ रहा होगा कि मैंने इसको टाइट कर दिया है। अब इसको टाइट करने के बाद आपने इन फिंग्स वगैरह को साफ़ करना है। उसके अलावा जो आपका मैग्नेट का जो इनर पोर्शन है, जैसे कि ये आपका मैग्नेट इनर पोर्शन है, तो इसको आपने साफ़ करना है। चलो मैं इनको साफ़ करता हूँ और उसके बाद आपको आगे नेक्स्ट दिखाता हूँ। अब आपने मैग्नेट को ऐसे एडजस्ट करना है। मैग्नेट एडजस्ट करते हुए आपने जो है उसका जो सेंटर पॉइंट है उसका आपने ख्याल करना है, क्योंकि ये जो सेकंड सेंटर पॉइंट होता है ये मैग्नेट के इस सेंटर पे आना चाहिए। तो इसको आपने इसके अलावा मुताबिक जो है एडजस्ट करना है। तो ये मेरा मैग्नेट जो है बैठ चुका है। इसको बिठाने के बाद आपने सिंपली नट लगाना है। जैसे कि ये मेरे पास नट है तो इसको आपने वापस नट को लगाना है। फ्रेंड्स, अब आपने इस तरीके से इसको जो है फुल टाइट कर लेना है। ऐसे कि मैंने अभी इसको टाइट कर दिया है और टाइट नहीं हो रहा है ये, इस तरीके से आपने इसको टाइट करना है। तो अब फ्रेंड्स, आपने जो लास्ट स्टेप करना है वो ये है कि आपने सिंपली जो है इसकी जो टाइमिंग है उसको एडजस्ट करना है। टाइमिंग को एडजस्ट करने के लिए आपने इसको टॉप पर रखना है और आगे आपने टाइमिंग को एडजस्ट करना है। तो बस अभी इसके बाद मैं टाइमिंग एडजस्ट करूँगा। उसके बाद आपको इसको सिंपली जो है आपने जो है इसके जो 2 कवर हैं ये वाला कवर लगाना है। उसी तरीके से आपने जो मैग्नेट कवर है इसको आपने जो है एज ए पोजीशन लगाना है। तो यही तक थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। किसी चीज़ में मुश्किल परेशानी हो तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं। दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।